अच्छा सम्राट भाई, हमारे पास कुछ ऐसा सेंसर हो जिसमें शार्प बेस ज्यादा हो, उसके बारे में आप मुझे कुछ दिखाएंगे? बिल्कुल बाजी, सबसे ज्यादा शार्प बेस आपकी शार्क में है। शार्क ये बाजी साइलेंसर है शार्क बेस। ये बिल्कुल शार्क जैसा ही गला है इसका, तो बिल्कुल मुझे तो दिख रहा है। नाम ही इसलिए इसका है। इसमें जो आपको बेस मिलेगी वो सबसे ज्यादा शार्प होगी। समवेयर अराउंड 50 to 55% आपको इसमें बेस मिलेगी। और जो इसकी बेस है वो थिक है। थिक है और शार्प है। अच्छा, थिक का थोड़ा सा समझाएंगे कि क्या थिक बोलते हैं और शार्प किसे बोलते हैं? काफी लोगों को पता नहीं है। थिक से पाजी मतलब ये हुआ कि जब आपकी बेस आप सुनने में महसूस कर सकते हैं कि एक चीज है जो आपको कानों में पेनिट्रेट करके चुभ रही है, स्क्रीमिंग है। एक अगर उसको हम थोड़ा सा और हैवी कर देते हैं तो वो जो हैवी साउंड है चुभे ना और हैवी साउंड रहे मगर लाउड भी रहे। स्क्रीमिंग कह सकते हो कि स्क्रीमिंग के साथ ये बेस है। हाँ, अगर किसी को चाहिए कि मेरी मतलब कि लाइक सिग्निफिकेंटली जहां से निकले तो एक महसूस करती हुई निकले और थोड़ी सी चुभे, तो उसके लिए या फिर जिस एरिया में आप रहते हैं वहां पे जो आपकी सराउंडिंग्स हैं वो आपकी थोड़ी ओपन है। जैसे दिल्ली में तो आपको ओपन स्पेस इतना नहीं मिलेगा, हर जगह बिल्डिंग्स हैं, तो जो साउंड है वो ज्यादा पेनिट्रेट करके आपको महसूस होती है। अगर ओपन एरिया है तो वहां पे अगर आप लाउड साउंड का भी कोई साइलेंसर लगाते हैं तो वो इतना महसूस नहीं लगे कि हाँ ये वो सेंसर है, लगे कि हम बुलेट पे कुछ लगा के आ रहे हैं, बुलेट हमारे अंदर कॉलोनी के अंदर एंटर कर चुकी है कि आज ये रवि आ गया, जनों के अंदर आ गया। बिल्कुल ये चीज उसमें मिलेगी। हाँ, उसके आपको ये शार्क के अंदर ये चीज महसूस होगी। दूसरा मैं आपको एक दिखाना चाहूंगा कि ये हमने बनाया एक सॉफ्ट बेस में, जैसे हर बंदे को नहीं चाहिए लाउड और वो सब, ये सॉफ्ट बेस में है। ये है बिग कैनन। नाम बड़ा प्यारा रखा है सम्राट भाई, बिग कैनन। ये बिग कैनन है। इसके अंदर जो साउंड है वो सॉफ्ट बेस है। जो मतलब हर बंदा नहीं चाहता कि मेरे को लाउड और स्क्रीमिंग चाहिए, मेरे को बेस तो चाहिए मगर वो सॉफ्ट हो। तो ये सॉफ्ट बेस के लिए ये बेस्ट है भाई। जैसे आप रॉयल एनफील्ड रखते हैं, कॉलेज जाते हैं, वहाँ पे थोड़ा सा होगा तो उनके लिए बेस भी मिलेगा और वो ज्यादा बेटर रहेगा। एब्सोल्युटली शौक भी पूरा करना है और जाना है, कोई दिक्कत भी ना हो अपने आप एक अपने उसमें चल रहे हैं तो उसके लिए एक बेस्ट ऑप्शन है। सम्राट भाई, मैं देखता हूँ क्योंकि मेरा घर है ना 2 कॉलेज के पास ही है, तो देखता हूँ वहाँ पे लोग आते हैं तो सेंसर में कुछ ना कुछ पीछे लगा देंगे एंटर करने के बाद, तो ये काम करेगा उसकी जगह। ये काम करेगा, ये सॉफ्टनेस है उसकी। इसी में एक वेरिएशन हमने निकाला है किंग। ये आपको किंग मॉडल दिखेगा। बाकी से ताज, ये ऐसा लग रहा है कि अपने लोगों से कुछ मिलता जुलता है। हाँ जी, बेहतर। इसका वजन काफी अच्छा है सम्राट भाई। ये तो खैर जब लोग मंगाएंगे इसको खुद ही जान लेंगे जब हम बोल रहे हैं। इसमें जो एंड पार्ट है कि आपका मेड अप ऑफ एलॉय है। अच्छा, इसकी साउंड के बारे में मुझे कुछ बताओ कि क्या खासियत है? दिखने में तो बहुत प्यारा है, किंग सा भी लग रहा है। इसकी जो साउंड है ना, ये अपने आप में एक अच्छा रुतबा है इसका। लाइक ये सॉफ्ट भी नहीं है, हार्श भी नहीं है, मगर सॉफ्ट से थोड़ा ऊपर है कि पता चलेगा कि हाँ कोई साइलेंसर चेंज है। मगर आप सोचोगे बहुत ज्यादा स्क्रीमिंग है, बहुत ज्यादा स्क्रीमिंग भी नहीं है। एक बैलेंस्ड इसके अंदर साउंड है, बैलेंस साउंड है। और ट्रिबल क्या है? ट्रैवल आप इसमें कह सकते हो कि अप्रोक्सीमेटली 40% ट्रैवल है, तो 60% बेस मिलेगा। वो भी अच्छा खासा है, वो भी अच्छा सॉफ्ट बेस है इसके अंदर। सॉफ्ट बेस है जो एक किंग का जैसे ताज दिया, तो आप कह सकते हो कि वो एक बैलेंस्ड है कि हाँ पूरा एक लेके चला हुआ है, बेस को भी ट्रेबल को भी बैलेंस में। असल में जैसा जिसका मूड है, जैसे जिसकी चॉइस है, उसके हिसाब से हमारे पास सब कुछ है। सिर्फ उसे बताना है कि मुझे इस तरीके का सेंसर चाहिए, ये मैं चाहता हूँ, वो उसे मिलेगा। भाई आपने ना लाख पते की बात की है। क्रक्स यही है कि आप मेरे को ये बताओ कि आपको साउंड चाहिए कैसा। स्मूथ चाहिए, स्मूथ में थोड़ा सा लाउड चाहिए, शार्प बेस चाहिए, हैवी बेस चाहिए, डीप बेस चाहिए, कॉम्पैक्ट बेस चाहिए। ये सारे जो वर्ड्स हैं आपको, आप मेरे को सिर्फ ये बताओ कि आपको साउंड कैसा चाहिए, मैं आपके साथ उसके अकॉर्डिंग आपको सजेस्ट कर दूं। उसे बता दो कि ये डिजाइनिंग वाला सेंसर मेरा ये है, उसको सूट करेगा। एब्सोल्युटली, जैसा उसका टेस्ट है वैसे उसे चीज मिलने वाली है। उसके लिए कोई उसे सोचने की जरूरत नहीं है। एब्सोल्युटली, बहुत बड़े। अब हम साउंड टेस्ट करेंगे दोस्तों शार्क की, और उसका लाउड साउंड है, बेस दमदार। टोटल साउंड सुनो दोस्त, दमदार बेस। साउंड टेस्टिंग करेंगे किंग की।
हाँ दोस्तों, अब चेक करो, मैं इसका थ्रोटल दे के देखता हूँ। ये रहा, बेस फटेगा नहीं। अब हम साउंड टेस्ट करेंगे बिग कैनन का। 50-50 है, 50 बेस है, 50% ट्रिबल मिलेगा आपको। आवाज़ बड़ी आवाज़ है। अब अगर थोड़ा तेज दे के देखो, देखना आप महसूस करना कि आवाज़ नहीं फटेगी।